अस्सलाम वालेकुम। आज हमने मंगाया नैट हैबिटेट की तरफ से नेचुरल लिविंग के कुछ प्रोडक्ट्स। आइए अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं हमने क्या मंगाया है। बेसिकली हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा था, मानसून था, मानसून कैसे सभी का हो रहा था, ये मेरा कुछ ज़्यादा ही हो रहा था। तो इसी वजह से मैंने कुछ प्रोडक्ट्स मंगाए हेयर फॉल से रिलेटेड और हेयर ग्रोथ से। उसके साथ कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो बॉडी पॉलिशिंग है, बाथ उपटन उनका है, कुछ लेप है फेस के लिए। और ये उन्होंने लेटर दिया है जिसमें उन्होंने अपना बताया एक तरीका अपने प्रोडक्ट्स को कैसे वो प्रिपेयर करते हैं। बेसिकली पैराबेन फ्री है, नेचुरल है, कोई हार्मफुल केमिकल्स नहीं है। चलिए देखते हैं क्या क्या हमने मंगाया है। पहला प्रोडक्ट जो हमने मंगाया है वो है हिबिस्कस मास्क। ये मैंने 3 पाउच मंगाए। इसमें हिबिस्कस इन्फ्यूज्ड मास्क है। ये हमने हेयर ग्रोथ के लिए मंगाया है, हेयर कंट्रोल, हेयर फॉल कंट्रोल के लिए। उसके बाद ये कुछ प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि फुट स्क्रब है एक हमारा, ये हमारा फुट स्क्रब है। ठीक है, यूज़ करने के बाद पता चलेगा कैसा है। ये हमारा बाथ उपटन है, this will be the good one, I think so, and this is the best fresh shield lepa. I used it and I feel it very smooth. So basically अब बाकी प्रोडक्ट मैं यूज़ करके ही रिव्यू करूँगी कि क्या चीज़ कैसी है। तब तक वेट करिए।